एक आदमी के पास एक गधा और एक कुत्ता था। गधा सुबह से शाम तक कड़ी मेहनत करता, कभी पानी के मटके लाता, कभी लकड़ियां ढोता और कभी खेतों में हल चलाता। उसके बदले में उसे मिलता था सूखी घास और कड़ा सुलूक। दूसरी तरफ कुत्ता, जो सारा दिन सिर्फ मालिक के साथ बैठा रहता, गोश्त खाता और प्यार पाता। गधा अक्सर सोचता, मैं दिन रात मेहनत करता हूं, फिर भी मुझे न तो इज्जत मिलती है न अच्छा खाना, और ये कुत्ता कुछ नहीं करता मगर बादशाहों की तरह रहता है। एक दिन गधा कुत्ते से बोला, यार, तुझे मालिक इतना पसंद क्यों करता है? तू तो सारा दिन आराम करता है, फिर भी गोश्त खाता है और प्यार पाता है। कुत्ता हंसा और बोला, भाई, मैं कम काम करता हूं, लेकिन जो करता हूं वह महत्वपूर्ण होता है। रात को अगर कोई चोर आए तो मैं भौंक कर मालिक को जगाता हूं। मेरी वफादारी ही मेरी इज्जत है। गधा चुप हो गया, मगर दिल में ठान लिया कि अब वह भी खुद को महत्वपूर्ण साबित करेगा। उसी रात जब सब सो रहे थे, कुछ चोर घर में घुस आए। कुत्ता गहरी नींद में था, लेकिन गधा जाग रहा था। उसने मौका गंवाने का नहीं सोचा और जोर जोर से रेंकने लगा। मालिक नींद में था। रेंकने की आवाज सुनकर गुस्से से बोला, फिर शुरू हो गया ये फिजूल का शोर। वह उठा, डंडा उठाया और गधे को पीटने लगा। आखिरकार मार खाकर वहीं दम तोड़ गया। सबक: हर काम का समय और हर किरदार की अपनी महत्वपूर्ण होती है।